पॉडकास्ट के खास कार्यक्रम खांसी, जुकाम, कफ और अस्थमा के लिए घरेलू नुस्खे में आपका स्वागत है। दोस्तों, आजकल का मौसम बहुत खराब है। हर तीसरा व्यक्ति खांसी, जुकाम, कफ और अस्थमा से परेशान है। दीपावली के बाद से प्रदूषण काफी बढ़ गया है। इस कारण लोगों को सांस लेने में दिक्कत हो रही है। इन हालात में क्या करें? एलोपैथी की दवाओं के उपचार से साइड इफेक्ट पैदा होता है। उससे समस्या और जटिल हो जाती है। डॉक्टर की फीस, जांच और दवाओं पर खर्च तो अलग। आयुर्वेदिक उपचार भी सस्ता नहीं। दवाओं पर काफी खर्च हो जाता है। लाभ का असर सामने आता है तो लंबे समय के बाद। फिर भी आपको परेशान होने की जरूरत नहीं। हम आपके लिए लाए हैं खांसी, जुकाम, कफ और अस्थमा के लिए घरेलू नुस्खे। इन नुस्खों का कोई साइड इफेक्ट नहीं होता। ये प्रयोग में लाए जा चुके हैं। हमारे उन मित्रों के फोन आ रहे हैं जिन्हें ये नुस्खे हमने बताए थे। जैसे हमने उन्हें घरेलू नुस्खे में 5 वस्तुएं बताई थी, तो वे कोई न कोई भूल गए थे। जो उन्हें याद आया, उसी के प्रयोग से चमत्कारी लाभ हुआ। लीजिए, नोट कीजिए। पहला घरेलू नुस्खा। आप खांसी, जुकाम, कफ और अस्थमा से बहुत ज़्यादा परेशान होंगे। आपके किचन में ये वस्तुएं जरूर उपलब्ध होंगी। इनका नाम है इलायची, लौंग, तेज पत्ता, काली मिर्च और दालचीनी। नुस्खा बताने से पहले हम इनके औषधीय गुणों की चर्चा करेंगे। औषधीय गुणों को समझकर आप घरेलू नुस्खे का प्रयोग करेंगे तो ज़्यादा लाभ होगा। सबसे पहले इलायची के औषधीय गुण। इलायची की सुगंध मोहक होती है। इसके स्वाद से मन साफ हो जाता है। इसमें बहुत से औषधीय गुण होते हैं। काली और हरी दो तरह की इलायची होती है। इसे बड़ी इलायची और छोटी इलायची भी कहते हैं। छोटी इलायची का उपयोग पूजा पाठ में भी होता है, जबकि बड़ी इलायची को मसाले में शामिल किया जाता है। छोटी इलायची से स्वीट डिश अथवा मिठाइयों को स्वादिष्ट और खुशबूदार बनाया जाता है। इससे पेट दर्द की दवा भी बनाई जाती है। इलायची से कैंसर जैसी भयानक बीमारी में भी लाभ होता है। इलायची को दूध में डालकर उबाला जाए, फिर उसी दूध में शहद डालकर सोते समय पिया जाए तो यौन रोग ठीक हो जाते हैं। गैस, एसिडिटी और कब्ज आदि पेट के रोगों में इलायची बहुत लाभदायक है। इलायची में मैग्नीशियम, पोटेशियम पर्याप्त मात्रा में होता है। यह हमारे रक्तचाप और रक्त संचार को नियंत्रित करती है। यह सांस की बीमारी के लिए रामबाण औषधि है। अस्थमा और फेफड़ों की बीमारी में भी इलायची लाभदायक है। इलायची अल्सर में भी फायदेमंद है। मुंह से दुर्गंध की समस्या है तो खाना खाने के बाद इलायची का सेवन जरूर करना चाहिए। इलायची का सेवन घबराहट भी दूर कर सकता है। शरीर का वजन घटाने में भी इलायची कारगर है। अभी इतना ही। हम फिर लेकर हाजिर होंगे एक और नया घरेलू नुस्खा।